नमस्कार। मुंबई का स्वाभिमान में आप सभी का स्वागत है। मैं रोशनी दुबे। मुंबई के बॉलीवुड मेगा स्टार अमिताभ बच्चन के जुहू स्थित प्रतीक्षा बंगले और मुंबई के 3 रेलवे स्टेशनों में से छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स, भाईखला, दादर रेलवे स्टेशन पर बम विस्फोट लगाए जाने की धमकी गुमनाम व्यक्ति द्वारा आई। बम रखे जाने के बारे में मुंबई पुलिस को एक गुमनाम कॉल आने के बाद अमिताभ बच्चन के घर और उनके आसपास की सुरक्षा बढ़ा दी गई। हालांकि तलाश के दौरान अब तक कोई भी सबूत नहीं मिला है। शुक्रवार की रात मुंबई पुलिस के कंट्रोल रूम को एक फ़ोन आया, जिसमें फ़ोन करने वाले ने कहा है कि छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स, भाईखला, दादर रेलवे स्टेशनों और अमिताभ बच्चन के जुहू स्थित बंगले पर बम लगाए गए हैं। उसी पर बात करते हुए पुलिस अधिकारी ने कहा है कि घटना बेहद गंभीर थी, इसलिए मुंबई पुलिस को अलर्ट कर दिया गया। एटीएस, क्राइम ब्रांच और हर थाने ने इस मामले की जांच शुरू कर दी। आगे की जांच के बाद पता चला है कि यह एक फर्जी कॉल था। अब तक इस संबंध में 2 लोगों को हिरासत में लिया गया है और मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच इस मामले पर जाँच कर रही है और कॉल मिलने के बाद मुंबई पुलिस ने तुरंत कार्रवाई शुरू कर दिया और सभी स्थानों पर भारी पुलिस बल तैनात किया गया है। और ऐसी खबरों के लिए मुंबई का स्वाभिमान के साथ जुड़े रहिए। इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना ना भूलिए।